हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं क्यूबेस 5 के अंदर या फिर विंडो 4 के अंदर जब आप अपना गाना रिकॉर्ड करते हैं फिर उसको आप सुनते हैं तो आपको गाना सुनाई नहीं देता है। ठीक है, तो आप साउंड ड्राइवर जो प्रॉब्लम आती है उसकी सेटिंग आप कैसे कर सकते हैं, किस तरह से आवाज़ ला सकते हैं अपने विंडो 4 में या फिर क्यूबेस 5 के अंदर। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक क्लिप डाला हूँ, ठीक है, अभी मैं आपको इसको सुना रहा हूँ। यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये ऑडियो बज रहा है लेकिन आपको सुनाई नहीं दे रहा, ना आपको सुनाई दे रहा है ना तो हमें सुनाई दे रहा है, यानी कि क्यूबेस 5 के अंदर इसमें आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, क्यूबेस 5 हो या फिर विंडो 4 हो, तो इसमें आवाज़ आप कैसे लाएंगे, इसका जो साउंड ड्राइवर है आप किस तरह से इसकी सेटिंग करेंगे, उसकी जानकारी आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास एक ड्राइवर का एक सॉफ्टवेयर है, इसको आपको इंस्टॉल करना है। इसको कैसे डाउनलोड करना है हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, बस आप इस वीडियो में बने रहिए और वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। तो यहाँ पे हम इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं, ये हमारा डबल क्लिक करेंगे जैसे ही तो यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट का ऑप्शन आ गया। तो आपको नेक्स्ट करना है, टर्म एंड कंडीशन अप्लाई कर देना है। टर्म एंड कंडीशन अप्लाई करने के बाद में नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर इंस्टॉल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, ये इंस्टॉल हो जाएगा, फिर इसको फिनिश्ड कर देना है। तो ये जो ड्राइवर है ACO फॉर ऑल, ये क्यूबेस 5 या फिर विंडो 4 में काम कर जाता है। ठीक है, फिर स्टूडियो में भी काम कर जाता है और इसका यूज़ तभी होता है जब आपके विंडो 4 से या फिर क्यूबेस 5 के अंदर से आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके बाद में आपको डिवाइस के ऊपर क्लिक करना सबसे ऊपर, फिर नीचे डिवाइस सेटअप के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं नो ड्राइवर लिख के आ रहा है। ठीक है, तो इसको आपको यहाँ से कट कर देना है। कट करने के बाद में यहाँ पे आपको इसको क्लोज कर देना है। ठीक है, जो आपका क्यूबेस 5 है या फिर आपका जो विंडो 4 है उसको आपको क्लोज करके दोबारा से ओपन करना है। तो यहाँ से मैं दोबारा से अपना जो क्यूबेस 5 है इसको मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ, तो इसमें थोड़ा सा समय लेगा और हमारा जो क्यूबेस 5 है ये ओपन हो जाएगा। तो चलिए थोड़ी देर के लिए हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारा क्यूबेस 5 ओपन हो चुका है, क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे हम अपना जो एक ऑडियो है हम यहाँ पे ड्रैग कर देंगे। ठीक है, तो अभी भी ये सुनाई नहीं देगा। ठीक है, हमें यहाँ पे ड्राइवर सेटअप करना पड़ेगा, उसके बाद में BST कनेक्शन करना पड़ेगा, फिर हमारा ये ड्राइवर वर्क करने लगेगा और कोई भी हम सॉन्ग प्ले करेंगे तो हमें सुनाई देगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी कोई भी ब्लिंग नहीं कर रहा है, यहाँ पे ब्लिंग करना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे डिवाइस के ऊपर क्लिक करके सबसे नीचे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हम अपना ACO फॉर ऑल जो ड्राइवर है इसको हम स्विच करेंगे, सिलेक्ट करके स्विच करने के बाद में हम यहाँ पे ओके कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे ही हम ओके करेंगे उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगा। सबसे नीचे यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। उसके बाद में हम यहाँ पे देखेंगे BST कनेक्शन है, तो BST कनेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे फिर इनपुट के ऊपर क्लिक करेंगे। इनपुट के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे क्लिक करके ड्राइवर सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, फिर आउटपुट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे सिलेक्ट करके ड्राइवर सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद में ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अभी हमारा ब्लिंक भी कर चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे सुन सकते हैं इसको। तो दोस्तों हमारा ड्राइवर काम करना स्टार्ट हो चुका है। इस तरह से अगर आप BST कनेक्शन करेंगे, ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे, तो अगर आपके क्यूबेस 5 से या फिर विंडो 4 से आवाज़ नहीं आ रही है तो इस तरह से आप सेटअप कर सकते हैं और आवाज़ आने लग जाएगी। ठीक है, तो इसमें आपको अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना जो ड्राइवर है इंस्टॉल कीजिएगा, जैसे मैंने यहाँ पे बताया हूँ वैसे आप करिएगा। और आपका अगर आप कोई सॉन्ग रिकॉर्ड कर रहे हैं या फिर कोई भी सॉन्ग इसमें इनपुट किए हैं तो अगर सुनाई नहीं दे रहा है तो इस तरह से सेटिंग करके आपकी आवाज़ यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों वेब प्लगइन्स के बारे में मैंने आपको बताया था कि वेब प्लगइन्स कैसे इंस्टॉल करेंगे और जो वेब प्लगइन्स होता है इसको आप यूज कैसे करेंगे। ठीक है, अपने वोकल्स को हाई क्वालिटी में मिक्स करने के लिए, जैसे कि स्टूडियो में क्वालिटी जो मिक्स होता है, जो वो क्वालिटी होता है वही क्वालिटी मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वोकल्स को कैसे दे सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो हम बहुत जल्दी लाने वाले हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि वेब प्लगइन्स का यूज करके आप अपने वोकल्स की मिक्सिंग मास्टरिंग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।